Let's start with today's event, Kornak program. Okay, so this is Devashree and I'm the coordinator. So firstly, we'll start with DSA. So this is a term that you must have heard from the very start. Like everyone says, you should start with DSA as soon as possible. So yes, it is a very important domain to explore as a first year student or any, no matter what year you are in. So, what is a data structure? A data structure is basically a way of organizing the data so that it can be used efficiently. So, whatever code that you write, you need a very organized way to store that data. So, the data structure helps you with that. And what is an algorithm? An algorithm refers to a fixed set of steps that you use to solve a particular problem. So, you can apply data structures there, but algorithms also help you understand that if encounter a certain problem, what approach you can use to solve that problem. Now, so some common examples of what a data structure is could be tree, graph, stack, hash, or it could be a map, etc. And algorithms include some searching and sorting algorithms like insertion sort, quick sort, or Floyd Warshall algorithm, Robin Karp algorithm, etc. Now, why do you need to learn DSA? It's a very important question. Firstly, it helps you write a very optimized and scalable code. So your code becomes 10 times more better if you're using DSA concepts in it rather than just using some brute force approach. And secondly, whenever you're writing a code, you need to understand it has to be effective. You need to ensure that it is solving the problem in a minimum amount of time. It is consuming less memory as well. So DSA helps you with that. And lastly, better job opportunities. Now starting from your coding test to the coding interviews, be it an internship, be it your job, be it whatever, the recruiter will definitely test your DSA at some level. So if you have an edge, like if you have strengthened your DSA concepts from the very start, you will definitely have an edge over other applicants. So it is important that you start with DSA because it will be tested. It is for sure. All big companies, being Facebook, Amazon, all of them, they do test your DSA skills. So it is important that way. Now, the most important question, how do you start with DSA? Initially, if you want to gain a theoretical knowledge about a particular DSA, or if you want to solve problems, you need to understand how it actually works, you can start with books. So there are a lot of books available. Kornak is the most famous one. There is The Art of Computer Programming, etc. And the second most common way is using online resources. Geeks for Geeks, Coding Ninjas, they have amazing notes, and at the same time, they also have problems to start with, so you can start with those platforms. And if you want to get a better grip over your concepts, so many playlists are available, so many crash courses are available on YouTube as well, and they are all free of cost, so there is no shortage of resources when it comes to DSA. So that's it about DSA. Now moving on to C. Now what is C? So basically a set of programmers are solving a particular problem and you're competing against each other in a limited amount of time. So that is CE. Now, again, like, why do you need to learn CE? Another question. So firstly, whatever questions you'll be solving in competitive programming, they're not straightforward. They definitely test your problem solving, mathematical, analytical, critical thinking skills. All of that is tested. So definitely your programming knowledge will also improve, but at the same time your thinking skills are also improving at the same time. And again, it is a huge benefit during interviews. You have an edge over DSA, great. But if you have a very strong CP background as well, it shows the recruiters that you have also explored problem solving and you are good at it. So definitely that is a plus point again during interviews. It also helps you improve your speed. So if you practice CP, definitely you have a very good speed while solving questions. That is again very beneficial in your coding tests as well from the very start.
Now coming to how do you start with CV. Now considering you are in your first year or second year, firstly it's important that you need to learn a programming language. It can be any programming language, it can be C, C++, Java or Python. Just make sure that you can code, you can write basic codes. It's very important that you master that first. And secondly, DSC is heavily used in C. So initially you can use like brute force techniques to solve your problems, but as you progress further you realize that DSC is tested, so your DSC concepts will be really helpful here. And lastly, while you're doing this, simultaneously practice CPE problems on LeetCode, HackerRank, CodeChef, etc. There are so many competitions, contests that are being hosted weekly, monthly, according to your convenience. It helps you improve your speed. It helps you understand your ranking and where you stand amongst your peers. So you get a leaderboard as well, so you understand like how you stand. So that is again very important. And some general tips. So initially when I started with CP, I had a lot of questions regarding which coding language to start with, how do I start and all of that. So as I mentioned, initially brute force techniques are basic solutions to nikal loge, uska kuch problem nahi hoga, sab test cases pass ho jata hai, but aage jaise padhte ho DSA bahut important ho jata hai. Aur languages ke regarding C, C++, Java, Python kuch bhi use kar sakte ho, lekin C, C++ aur Java are object oriented programming languages. Jab you are trying to optimize your time and memory, ye languages mein you do understand a lot of DSA concepts are also based on these languages. So you will have an edge if you explore C, C++ and Java first. Because Python ka kya hai, it will give you a solution. It will give you a solution in 2 or 3 lines of code as well. Wo ho jayega, solution mil jayega. Lekin kafi baar kya hota hai ki time limit exceeded error aa jata hai. Nahi to memory ka issue aata hai when you talk about Python. And sometimes coding platforms won't allow Python because usme inbuilt libraries and functions hote hai. So these are some points you need to keep in mind while you are choosing a coding language. Once you are done that, you are all set to start with CV. That's about DSA and CV. जो अब तुम्हारे पास एक स्टैटिक ब्लूप्रिंट था, अब तुम है ना उसको जान देते हो, जो तुम कलर्स यूज करते हो, जो तुम
फॉन्ट फेस यूज करते हो, जो भी फॉन्ट्स टाइप फेस वगैरह वगैरह जितना भी यूज करते हो ना, वो सब डिजाइनिंग वाले पार्ट में आता है। फॉर एग्जाम्पल अगर तुम समझो जो तुम्हारे पास ई कॉमर्स वेबसाइट थी, पहले तुमने सिर्फ उसके प्लेस होल्डर्स डाल के रखते, बट अब तुम एक्चुअली समझो तुम्हारी ई कॉमर्स वेबसाइट में एक ये इमेज है जो उस वेबसाइट का लोडर है, फिर तुम उसको डालते हो, फिर उसके अंदर क्या एनिमेशन से एक पूरा एक प्रोटोटाइप है ना, वो इस डिजाइनिंग वाले स्टेप में होता है। एंड इस डिजाइनिंग वाले स्टेप से ही हमारी जो मेन जो फील्ड है इस डिजाइनिंग की यूआई एंड यूएक्स वो आती है। So, like, what is UI UX? ऐसा बहुत से लोगों ने पता है, मेरे को उसमें पूछा था DM में, मैंने ग्रुप पे दो दिन बाद मैसेज लगा था उस हिसाब से कि ये UI UX क्या है, like, what is this, are they the same thing? So, guys, no, they are not the same thing. UX is a domain which is called user experience. मेरा वेबसाइट देखने के बाद मेरा जो क्लाइंट है ना, उसका क्या एक्सपीरियंस है उस वेबसाइट से, कि कितनी प्लीजिंग उसको लगी वेबसाइट, उसका कलर वलर सब कुछ, जो कुछ भी तुम्हारा आता है ना, वो आता है तुम्हारे UX वाले पार्ट। And UX का सब डोमेन होता है UI, which is user interface, कि मेरे को कितना pleasing बनाना है मेरा वेबसाइट, कितने soothing colors मेरे को use करने हैं, मेरे को कौन सा font use करना है, मेरे को क्या use करना है और क्या नहीं use करना है, ये सब तुम UI में डालते हो। If you are a UX designer, then you are both UI and UX designer. But guys, if you are a UI designer, you are just an UI designer. क्योंकि UI एक सब डोमेन होता है UX का, ठीक है? जितना भी मेरा जो UI का जो पार्ट आता है ना, वो पता क्या रहता है? Color theory. जो तुम कलर डिसाइड करोगे, सपोज अगर मैं एक ज्वेलरी वेबसाइट बना रहा हूं तो मैं इसमें ग्रीन ब्लू कलर नहीं यूज करूंगा, मैं येलो कलर यूज करूंगा, मैं ब्लैक यूज करूंगा, अच्छा पॉश बनेगा ना, एकदम मस्त लगेगा। तो मैं यूआई में कलर थ्योरी डिसाइड करता हूं। अब वही अगर ज्वेलरी वेबसाइट के लिए मैं कोई फॉन्ट डिसाइड कर रहा है, तो मैं उस वेबसाइट का ना फॉन्ट के लिए टाइम्स न्यू रोमन यूज करूंगा, बस उनके साथ ऐसा पॉश लगता है। अगर तुमने देखा हो टाइम्स ऑफ इंडिया का जो फॉन्ट है, वो टाइम्स न्यू रोमन है एक्चुअली, जो ऊपर लगा रहता है वो फॉन्ट कितना मस्त लगता है। तो वो सब चीज मैं ना उस वेबसाइट में यूज करूंगा, वो ज्वेलरी वाली वेबसाइट में। और ये सब चीजें तुमको सोचनी पड़ती है, बस यू आर डिजाइनर, अगर तुम्हें डिजाइनर ये सब चीजें तुमको पहले से डिसाइड करनी पड़ती है, तुमको ब्रेनस्टॉर्म करना पड़ता है बहुत ज्यादा, बहुत सारे आइडियाज ट्रिपल कैजल वगैरह वाली वेबसाइट्स पे ढूंढने पड़ते हैं, देन यू फाइनली केम अप विद सच आइडियाज कि तुमको क्या डालना है तुम्हारी वेबसाइट में। एंड वही यूएक्स में क्या आता है, इंटरेक्शन विद डिजाइन, की जो मैंने डिजाइन डाला वो कैसा है, डार्क मोड में मेरे यूजर को कैसा वेबसाइट सूट हो रहा है, लाइट मोड में कैसा सूट हो रहा है, वायरफ्रेम्स और इंफॉर्मेटिव आर्किटेक्चर जो तुम पूरी वेबसाइट का डिजाइन करते हो, कि अगर मैं ये बटन से स्क्रॉल करूंगा तो कितना स्क्रॉल जाएगा ऊपर, जो मेरा इफेक्ट है, जो मेरा एनिमेशन है वो कैसे ट्रिगर होगा, वो यूजर को कितना ईज रहेगा, जो इजिबिलिटी है ना, वो सब तुम यूएक्स में डिस्कस करते हो। अब इसका एक बहुत ही मस्त एग्जांपल देता हूं, ठीक है, कि यूआई और यूएक्स कैसे डिफर कर सकते हो तुम लोग, ठीक है? तुम लोगों ने आईफोन 14 प्रो तो देखा होगा, है ना, सबने देखा है, उसका डायनेमिक आइलैंड पता है, वो ऊपर ऐसा वो कितना सेक्सी लगता है ना, वो उसका एनिमेशन जो भी अगर उस पे क्लिक कर दो ऊपर ऐसा ओपन होता है वगैरह वगैरह। बट अगर तुम एक चीज नोटिस करो ना, तो अगर मैं मेरे फोन का ऐसा यूज कर रहा हूं ना, तो मैं सिर्फ इतने ही का अपना थंब यूज कर रहा हूं, अगर मैं बैक टू लेटेस्ट रील्स स्क्रॉल कर रहा हूं, Spotify चल रहा है, तो वो सिर्फ इतने ही एरिया में चल रहा है, ठीक है, मैं यहां तक तो पहुंच भी नहीं पा रहा हूं, उसके लिए फिर मेरे को अपने ये थंब लेके जाना पड़ता है, मतलब जिस एरिया में सबसे ज्यादा मैं यूज कर रहा हूं उस एरिया में कोई चीज है ही नहीं, तो इट्स अ बैड यूजर एक्सपीरियंस। UI को बहुत अच्छा होगा, but it contributes to a bad user experience. तो ये example था जिससे तुम differ कर सकते हो, ठीक है? अब ये UI UX तो हो गया, like पर अब तुम tools और अच्छा पहले example देख लेते हो। तो this is what wireframe looks like. जैसे मेरे को मैं तुमको बताया ना, तुम्हारे पास content है, तुमको पता है कि हाँ चलो मेरे को इधर एक button डालना है, इधर एक image डालने का है और इधर कुछ तो भी text डालने का है। This is what a wireframe looks like. ये हाई फिडेलिटी वायरफ्रेम है, तुम वायरफ्रेमिंग ना कोड तुम पेपर और पेन पे तुम अपना वायरफ्रेम डिसाइड कर सकते हो, एंड देन उसको तुम एप्लीकेशंस में यूज करके हाई फिडेलिटी वायरफ्रेम बनाते हो। फिर तुम जब डिजाइन करने के बाद अपना जो पूरा डिजाइन करने के बाद तुम उसको एक एक्चुअल फोन के मॉडल में समझो, तुमने डाल के देखा है कि ओके ये मेरा फोन में कैसा चल रहा है, कैसा लगेगा, तो दैट्स अ कॉल्ड अ मॉकअप, ठीक है? ये एक मॉकअप है फोन का, और जो लास्ट फाइनल प्रोडक्ट बनता है, इधर स्वाइप करूंगा तो ये प्लैनेट ऊपर होगा, मैं प्लस पे क्लिक करूंगा तो कौन सा पेज खुलेगा, कौन सा एनिमेशन आएगा, वो सब मेरे फाइनल प्रोटोटाइप होता है। और ये जो चीज है ये हम बाद में लेते हैं हमारे डेवलपर्स को, जो इसको बाद में कोड करते हैं, ठीक है? अब ना ये तो हो गया कि तुम लोग ये सब चीजें तुमको समझ में आई क्या करना है, बट तुम करोगे कहाँ पे, लाइक ओके मेरे को पता है मेरे को डिजाइन बनाना है, पर मैं डिजाइन तो कैनवा में भी बना सकता हूँ, लेकिन नहीं, हमारे पास है ना बहुत प्रोफेशनल ऐप्स और उसके टूल्स है एक्चुअली। तो अगर वायरफ्रेमिंग की बात करें तो हमारे पास ग्रिड से कर्व और पैलास्मिक है, जो बहुत ही पॉपुलर है, जो बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही प्रोफिशिएंट जो टूल्स है, लाइक व्हिप से कर मेरा तुमको ऐसे प्लेस होल्डर्स मिल जाते हैं, कि मेरे को इमेज है तो मैं क्लिक करूंगा इमेज का प्लेस होल्डर मिल जाएगा, मेरी कितनी बड़ी इमेज है, और तुमको अलग अलग फ्रेम, समझो अगर तुम्हारा आई मैक है तो तुम्हारे आई मैक का कितना बड़ा फ्रेम है, वो तुम उस फ्रेम को लॉक कर सकते हो, उस फ्रेम को नीचे ले जा सकते हो, सब तुम्हारा फिजिकल हो जाएगा। एंड देन फिर आगे बात है डिजाइनिंग की, तो डिजाइनिंग के लिए हमारे पास दो बहुत ही मस्त टूल्स है, Adobe XD एंड Figma।
पर्सनल मैं फिग्मा यूज करता हूँ क्योंकि फ्री है एंड बट तुम अडोब एक्सपी और फिग्मा दोनों यूज कर सकते हो बिकॉज दे आर रियली रियली गुड तुम्हारा जितना एनिमेशन है स्मार्ट एनिमेशन वगैरह कलर वगैरह भी डिसाइड करना है तो जो ग्रेडियंट डिसाइड करना है वो सब तो फिग्मा और अडोब एक्सपी में कर सकते हैं दे आर वेरी वेरी पावरफुल जो चीजें तुम्हारे नॉर्मल तुम्हारे ऐप में नहीं कर सकते लाइक अगर तुम पिक्सआर्ट और अगर कैनवा यूज करते हो उसमें ये सब चीजें नहीं तुमको एक वेबसाइट डिजाइन करना है तो उसका प्रॉपर चीजें होता है नॉट ओनली वेबसाइट अगर तुम ग्राफिक डिजाइन अगर करना चाहते हो तो उसके लिए भी तुम ये लोग फॉलो कर सकते हो ठीक है ये थे वो टूल्स जो तुम यूज करोगे एंड देन इसके बाद ना अपना काम एज ए डिजाइनर ना अपना काम हो जाता है इसके बाद अपन क्या करते हैं अपना जो पूरा जो डिजाइन है ना वेबसाइट का वो हम बना के देते हैं हमारे डेवलपर्स को तो अब तुमने थोड़ा डिजाइन तो बना दिया अब है ना जो वेब डेवलपमेंट है जो मेन पार्ट आता है ना वो अब बताने के लिए मैं निशांत को मिलाऊंगा जो तुम्हें बताएगा कि अपना काम हो गया से ठीक है मैं कुछ नहीं बताया अब डेवलपमेंट आती है जो मेन पार्ट आती है एडवांसमेंट करने के लिए थैंक यू निशांत
अब डिजाइनर ने मुझे बता तो दिया कि ये हमारा डिजाइन रहेगा, ऐसे ऐसे हमारा प्रोटोटाइप रहेगा। मैं बनाऊंगा कैसे? कंटेंट तो मैंने डाल दिया HTML पे। अगर मेरे को वेबसाइट बनाना है जो जैसा डिजाइनर ने दिया है तो मुझे CSS को यूज करना पड़ेगा। तो ये हो गया ब्यूटीफाई की बात है। बट अभी तुम लोग बताओ, खाली मेरे लुक्स और खाली मेरा स्ट्रक्चर क्या मुझे जिंदा कर सकते हैं? नहीं। मुझे चाहिए होगा नर्वस सिस्टम और ब्रेन जो कि मुझे रन कर पाए। विदाउट देम आई एम नॉट अलाइव। तो वो है जावास्क्रिप्ट। जावास्क्रिप्ट तुम्हारी वेबसाइट को फंक्शनैलिटी देता है। तुम्हारा बटन क्लिक करने में क्या होगा, ये करने में क्या होगा, वो करने में क्या होगा, वो पूरा जावास्क्रिप्ट में कोड होता है। तो ये तीन मेजर फ्रंट एंड के पार्ट्स हैं, HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट। अब तुम लोग बोलोगे कि रिएक्ट क्या होता है? मैंने इधर मेंशन किया था फ्रंट एंड में रिएक्ट। यू विल से व्हाट रिएक्ट इज। अब रिएक्ट पे तुम HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट पूरा फ्रंट एंड का कोड तुम एक लैंग्वेज पे लिख सकते हो। तो अभी तुम लोग बोलोगे कि फिर मैं HTML, CSS, जावास्क्रिप्ट सीखूं ही क्यों, डायरेक्ट रिएक्ट सीख लेता हूं। बट नहीं, रिएक्ट के अंदर जो कोड लिखना है वो HTML, CSS एंड जावास्क्रिप्ट ही है, बट इन अ मच बेटर वे, इन अ वे व्हिच इज कंफर्टेबल फॉर डेवलपर्स। तो अब HTML, CSS, जावास्क्रिप्ट तुमने सीख लिया, अब आया रिएक्ट वाला पार्ट। तुम रिएक्ट का पूरा फ्रंट एंड बना सकते हो और इतना मस्त बनेगा तुम पूछोगे मेरे को आगे। ठीक है, तो ये हो गया फ्रंट एंड वाली बात। अब बैक एंड क्या होता है? बैक एंड बनाने के लिए दो तरीके में बता सकता हूँ। एक तरीका है द जैंगो मेथड। मैं दो मेजर तरीके बताता हूँ, एक है जैंगो मेथड और दूसरा है Node.js मेथड। अब जैंगो क्या होता है? फ्रंट एंड तो तुमने रिएक्ट को बना दिया या फिर वैनिला जावास्क्रिप्ट, जो कि खाली HTML, CSS, जावास्क्रिप्ट है उसको बना दिया। बैक एंड के दो तरीके होते हैं। तो जैंगो जो है जिसमें तुम बैकएंड पूरा पाइथन के ऊपर लिखते हो, तो पूरा लॉजिक डेटा फेच करना वगैरह पूरा पाइथन पे होता है और जैंगो के थ्रू वो कनेक्ट होता है फ्रंट एंड और बैकएंड। तो अब Node.js क्या होता है? Node.js इज द जावास्क्रिप्ट वे ऑफ राइटिंग द बैकएंड। तुम पूरा बैकएंड जावास्क्रिप्ट के ऊपर लिख सकते हो वो Node.js के। अब पीएचपी क्या होता है? पीएचपी भी ऐसी ही लैंग्वेज है जो थोड़ी बहुत जावास्क्रिप्ट से सिमिलर है। ठीक है, अब डेटाबेस क्या होता है? डेटाबेस भी अलग अलग चीजों से बनता है, अलग अलग डेटाबेसेस है, जैसे MongoDB है, PostgreSQL है और MySQL है। ये अलग अलग डेटाबेसेस है। अब तुम बोलोगे कि मैं कोई भी डेटाबेस को कोई भी बैकएंड के साथ कनेक्ट कर सकता हूँ? यस, मोस्टली यस। बट देन प्रिफर्ड थोड़े है कॉम्बिनेशन, जैसे कि मर्न स्टैक है जहाँ पे तुम Node.js को और MongoDB को कनेक्ट करते हो। जैंगो के लिए प्रिफर्ड है SQLite और PHP को तुम PostgreSQL और MySQL के साथ कर सकते हो। तो ये हो गया डेटाबेस की बात। अब तुम्हारा पूरा वेबसाइट बन गया, पूरा बन गया, कोड भी हो गया, डिजाइन भी पूरा सेटिस्फाई हो गया, डिजाइन वगैरह सब चल रहा है वगैरह सब कुछ हो रहा है। अब होस्टिंग वाले पार्ट का, तुम्हें दुनिया को दिखाना है कि मैंने ये ही बनाया है। तुम इंस्टाग्राम यूज कर रहे हो, किधर पे होस्टेड है ना, तभी तुम्हें दिख रहा है। तो होस्ट करने के लिए पहले मैं बताऊंगा वेबसाइट दो तरीके के होते हैं, स्टैटिक और डायनेमिक। स्टैटिक वेबसाइट क्या होता है? जिसमें सिर्फ फ्रंट एंड है, बैक एंड इन्वॉल्व नहीं है, जिसमें लॉग इन पेज वगैरह नहीं है, जिसमें यूजर का कोई डेटा की जरूरत नहीं है, वैसे वेबसाइट को स्टैटिक वेबसाइट बोलते हैं, जो कि सिर्फ फ्रंट एंड है। डायनेमिक वेबसाइट क्या है? जिसमें फ्रंट एंड बैक एंड डेटाबेस सब कुछ यूज हो रहा है। ठीक है, तो जो डायनेमिक वेबसाइट्स है वो तुम गिटहब पेजेस और नेटबैक पे होस्ट नहीं कर सकते, उसके लिए तुम्हें हिरोकू या फिर AWS जैसे कोई क्लाउड सर्विस पे डिपेंड करना पड़ेगा। स्टैटिक वेबसाइट से सब जगह होस्ट होता है। तो ये हो गया वेबसाइट का पार्ट। नाउ यू नो हाउ अ वेबसाइट वर्क्स, हाउ टू कोड अ वेबसाइट, तो तुम्हारा सब शॉर्ट है। ठीक है, अब मैं तुम्हें थोड़े रिसोर्सेज बताऊंगा, यहाँ पे थोड़े कम मैंने मेंशन किए हैं, जैसे कि कोर्सेज बहुत सारे हैं, CS50 है, द ओडन प्रोजेक्ट है, यूट्यूब चैनल से तुम कर सकते हो, फ्री कोड कैंप, कोड विद हैरी एक्सेट्रा एक्सेट्रा, और डॉक्यूमेंटेशन, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। सी, कैसा होता है ना, तुम एक वेबसाइट बना रहे हो, कोई भी कोर्स, आई अश्योर यू, कोई भी कोर्स तुम्हें कंप्लीट वेब डेव नहीं सिखाएगा, इट्स बिकॉज वो बहुत ही ज्यादा वास्ट फील्ड है। तुम करते करते सीखोगे, तुमने सीख दिया कोर्स कंप्लीट भी कर दिया तो भी तुम्हें करते करते और आगे आएगा, उसके लिए तो ऑब्वियसली डाउट भी आएगा, फिर डाउट सॉल्व कैसे करोगे? पूछ भी सकते हो तुम किसी को, बट डॉक्यूमेंटेशन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग हियर। जैसे कि MDN डॉक्स है और W3 स्क्रिप्ट है, वो तुम्हें पूरा डॉक्यूमेंटेशन प्रोवाइड करते हैं। अगर तुम्हें कोई डाउट आया, तुम्हें कोई चीज कैसे करनी है, तुम डॉक्यूमेंटेशन रीड कर सकते हो, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। ठीक है, और स्टैक ओवरफ्लो ऑब्वियसली। तो ये हो गया वेब डेवलपमेंट की बातें। नाउ आई विल जंप ओवर टू ऐप डेवलपमेंट। अब सुनने में तो तुम्हें पता चल ही गया क्या होता है ऐप डेवलपमेंट। तो मैं तुम्हें बताऊंगा कि जो भी फंडामेंटल्स हैं
जो वेब डेवलपमेंट की है, जैसे कि वेबसाइट काम करती है वैसे ही एक ऐप भी काम करता है. द लॉजिक इन अ वेबसाइट एंड ऐप इज सिमिलर, वेरी सिमिलर. अब ऐप बनाने के लिए भी तीन तरीके होते हैं, एंड्रॉइड डेवलपमेंट, iOS डेवलपमेंट एंड हाइब्रिड डेवलपमेंट. नाउ एंड्रॉइड डेवलपमेंट ऐसे लैंग्वेजेस है जिसमें तुम सिर्फ एंड्रॉइड सपोर्टेड ऐप बना सकते हो, जो कि है जावा, कोटलिन, गो वगैरह और सॉफ्टवेयर वगैरह सब लिखे हुए. iOS में ऐसी चीज है जिसमें तुम सिर्फ iOS सपोर्टेड ऐप बना सकते हो, जो कि स्विफ्ट है, ऑब्जेक्टिव सी है, फाइनली ऑब्जेक्टिव सी के मैकिंटोश वाला OS बना हुआ है और ये सॉफ्टवेयर है. अब हाइब्रिड डेव क्या होता है, ये थोड़ा इंटरेस्टिंग पार्ट है. ये ऐसे चीजें हैं जिनके ऊपर तुम iOS as well as Android supported apps बना सकते हो, जिसमें languages आती है React native. Yes, the same React which I was talking about. वही React पे तुम apps भी बना सकते हो, थोड़ा modulate किया हो उसको. And Dart, Dart is a language जो कि Flutter पे use होता है. And Flutter is a Google type language है जिसपे तुम apps बना सकते हो. And React is by the way a Facebook language, मतलब Facebook ने बनाई हुई है. तो ये हो गया app development की बातें. Now I come to game development. I won't jump deep into that because I am not experienced enough in this field as well. मैं तुम्हें बताऊंगा कि जो सॉफ्टवेयर यूज्ड है वो है Unity या फिर Unreal Engine etc. And the languages used are C++, etc. तो ये हो गया मेरा पार्ट. Now I give my mic to Varsha and वो तुम्हें डेटा के बारे में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ें बताएगी. Data is a collection of facts, it may be numbers or it may be in the form of words. So data ka to sabko pata hai, but do we really understand the importance of data collection? So data ka to ye scene ho gaya. Now coming to data science, what exactly is data science? So data science is a study of data. तो डेटा को लेते हैं हम, डेटा को एनालाइज करके स्टडी करके वी कम टू सर्टेन कंक्लूजन्स. सो वेयर एग्जैक्टली डू वी यूज डेटा साइंस? सो इन बिजनेसेस व्हेनेवर यू हैव टू टेक एनी इम्पॉर्टेंट डिसीजन, तो ये डिसीजन ऐसे नहीं लेते, वी नीड टू स्टडी द डेटा और प्रीवियस एक्सपीरियंसेस के हिसाब से वी टेक डिसीजंस. सो नाउ लेट्स हैव अ लुक एट अ फन फैक्ट अबाउट डेटा. So between the dawn of time and 2003, 5 exabytes of data had been created at Google, and by 2010, this amount of data was being created every 2 days, and by 2021, it was being created every 40 minutes. Wow, now that is a huge amount of data. So abhi hum log dekhte hain the roadmap to data science. So how exactly do we start learning data science? So the first step over here is to start by learning statistics. So data science ke liye statistics is the foundation, it is the base. So statistics aana hi chahiye. So in statistics you have these various domains, quantitative and qualitative statistics, descriptive and inferential statistics and central tendencies. So wo hua aapka first step. After learning statistics, your second step is to move on to Python. So you need to learn both the core and advanced Python. So core Python ke liye you need to learn Python as a programming language. And after learning the basics of Python, you move on to learning the different libraries of Python which is used in data science. So some of the libraries are Pandas, NumPy, Matplotlib and Seaborn. So wo to ho gaya second step. A third step kya? Third step is to learn databases. अब डेटाबेस में भी दो टाइप के होते हैं, सीक्वल एंड नो सीक्वल डेटाबेसेस. तो सीक्वल डेटाबेस में आता है आपका MySQL एंड नो सीक्वल में आपका आता है MongoDB. सो डेटाबेस इज ऑल्सो फॉर्म अ एसेंशियल पार्ट ऑफ डेटा साइंस. ओके, सो हियर इज द इंटरेस्टिंग पार्ट. द फोर्थ स्टेप इज लर्निंग मशीन लर्निंग एंड AI. तो मशीन लर्निंग के बारे में हम देखते हैं आफ्टर सम टाइम, बट
how to start with machine learning. Machine learning, basically you have few models which you should be knowing. Those models are regression models, classification models, and clustering models. So after learning about machine learning and AI, your fifth and the last step is to learn data analysis. So data analysis hota kya? Jo aapka data hota hai, aap usko analyze karte ho, aap usko study karte ho, usme patterns nikal ke you use those patterns to help in taking decisions. So data analysis can be done in the form of visualizations. Jaise you must have seen that data can also be represented in the form of graphs, charts, jaise pie charts hua, histograms hua, bar charts hua. So that is one way. The second way is to represent them by using dashboards and even by using reports. Now coming to AI and ML, एक एक करके देखते हैं कि AI, ML और डीप लर्निंग होता क्या है. सो कमिंग टू आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, सो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में क्या होता है, यू मेक द मशीन मिमिक लिविंग क्रीचर्स, बी इट ह्यूमन बीइंग्स और बी इट एनिमल्स. जैसे कि अगर एक एग्जांपल लेना है, वी हैव दिस डॉग रोबोट सीरीज कॉल्ड आईओ विच वॉज क्रिएटेड बाय सोनी. तो बेसिकली रोबोट करता क्या है, ये रोबोट नॉर्मल डॉग्स के जैसे जो नॉर्मल डॉग्स होते हैं उसको मिमिक करने की ट्राई करता है. सो बेसिकली इट इंटरैक्ट्स विद पीपल, इट बार्क्स, इट प्लेज मिस्चीफ एंड इट यूजेस इमेज प्रोसेसिंग टू स्कैन पीपल्स एक्सप्रेशंस और लोग जैसा बिहेव करते हैं उस हिसाब से डॉग रोबोट बिहेव करता है. नाउ कमिंग टू मशीन लर्निंग, अब मशीन लर्निंग होता क्या है, इन शॉर्ट अगर बताना है तो सो बेसिकली ह्यूमंस हैव ब्रेन्स, सो दे हैव द पावर टू टेक डिसीजंस इन प्रोसेस का. और मशीन्स क्या होता है, मशीन्स को हम ह्यूमंस इंस्ट्रक्शंस देते हैं टू परफॉर्म सम टास्क, बट व्हाट इफ वी कैन ट्रेन द मशीन्स सो दैट दे कैन परफॉर्म अ टास्क जो हम भी कर सकते हैं बट इन अ मोर एफिशिएंट मैनर और एंड क्विकर देन ह्यूमन बीइंग्स. सो बेसिकली दैट इज मशीन लर्निंग. For example, you have your salary prediction system. अब salary prediction system में क्या होता है, उसके लिए आप data use करते हो, previous data, आप data sets लोगे, which will have certain attributes, like the position of the person or the employee, and previous salary, and the performance of the employee. So वो सब data लेके, analyze करके, वो predict करता है कि इस इंसान का सैलरी क्या हो सकता है. सो दैट वॉज अबाउट मशीन लर्निंग. कमिंग टू डीप लर्निंग, अब डीप लर्निंग क्या होता है, मशीन लर्निंग तो देख लिया. सो बेसिकली डीप लर्निंग इज अ सबसेट ऑफ मशीन लर्निंग. मशीन लर्निंग को करने के लिए हम डीप लर्निंग का यूज करते हैं. सो डीप लर्निंग काम कैसे करता है, सो वी ऑल नो दैट ह्यूमंस हैव ब्रेन्स, ह्यूमंस हैव नर्वस सिस्टम एंड न्यूरॉन्स. और ह्यूमंस में क्या होता है कि न्यूरॉन्स फायर होते हैं, ब्रेन को मैसेज जाता है, नर्व्स जो नर्व एंडिंग्स होते हैं वो ह्यूमन ब्रेन तक मैसेज पहुंचाते हैं, दैट इज हाउ वी फंक्शन. सो यही जो मैकेनिज्म है ह्यूमंस में, वी ट्राई टू इम्प्लीमेंट दैट इन मशीन्स. तो डीप लर्निंग वही होता है, ह्यूमन से इंस्पायर होके हम मशीन्स को ट्रेन कर रहे टू वर्क जैसे हम लोग वर्क करते हैं. फॉर एग्जाम्पल You have your image recognition system. अभी अगर तुम में से किसी को यहाँ पे बुलाऊं मैं और मैं पूछूं कि identify से ईशान, so you'll be able to identify ईशान because you've already seen him. तो उसके features पता है आपको. तो वही सेम चीज अगर कोई मशीन को बोलेंगे कि किसी रैंडम इंसान को रिकग्नाइज करो, मशीन नहीं कर पाएगी क्योंकि मशीन के पास दिमाग नहीं है. सो वॉट वी डू इज हम मशीन में पहले ईशान के सारे फोटोज फीड करेंगे. सो द मशीन विल बेसिकली लर्न कि ईशान दिखता कैसे, उसके फीचर्स क्या है, उस हिसाब से वो खुद को ट्रेन कर लेता है. एंड आफ्टर ट्रेनिंग इफ यू शो द मशीन अ पिक्चर ऑफ ईशान तो आइडेंटिफाई कर लेगा. सो दैट वॉज अबाउट इमेज रिकग्निशन. सो नाउ लेट्स हैव अ लुक एट वन ऑफ द मीम्स. तो इस मीम को देख के अभी समझ गए होंगे कि मशीन लर्निंग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और डीप लर्निंग के लिए द बेसिक
चीज जो आपको चाहिए वो है स्टैटिस्टिक्स. लेट्स हैव अ लुक एट वन मोर मीम. सो मशीन लर्निंग इट एक्चुअली कंसिस्ट ऑफ मैथ्स एंड एल्गोरिथम्स. जो आपके मैथमेटिकल इक्वेशंस बनते हैं उसको एल्गोरिथम्स में फीड करके आप मशीन लर्निंग को मॉडल को ट्रेन करते हैं. सो नाउ अकॉर्डिंग टू दिस चार्ट आपको समझ में आया होगा कि मशीन लर्निंग इज अ सबसेट ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड डीप लर्निंग इज अ सबसेट ऑफ मशीन लर्निंग. तो अभी देखते हैं हाउ कैन वी स्टार्ट लर्निंग. तो लर्निंग के लिए आपको रिसोर्सेज चाहिए. सो यू हैव वेरियस रिसोर्सेज फॉर लर्निंग डेटा साइंस एंड AIML. सम ऑफ देम आर यूट्यूब चैनल्स. यूट्यूब के लिए बहुत अच्छा फ्री कंटेंट मिलता है. सो यू हैव ग्रेट यूट्यूब चैनल्स लाइक 365 डेटा साइंस, कृष्णा है एंड केंजी. तो इनके चैनल्स भी जाके देखो, दे हैव ग्रेट प्लेलिस्ट टू लर्न. वन मोर सोर्स इज बाय जॉइनिंग कम्युनिटीज, जैसे कैगल हो गया, रेडिट हो गया. सो बेसिकली कैगल इज अ प्लेटफॉर्म वेर यू कैन लर्न डेटा साइंस एंड आई फील इट इज द बेस्ट प्लेटफॉर्म. क्योंकि जब मैंने स्टार्ट किया था आई ऑल्सो स्टार्ट विद कैगल. तो कैगल पे क्या होता है, कैगल पे दे गिव यू डेटा सेट्स एंड दे गिव यू प्रॉब्लम स्टेटमेंट. तो उस प्रॉब्लम स्टेटमेंट के हिसाब से यू हैव टू लुक एट द डेटा सेट और आपको एल्गोरिथम्स, आपको मॉडल्स बनाने होंगे और वो डेटा के ऊपर ट्रेन करके आपको रिजल्ट लाना होगा. सिंस यू आर फ्रेशर्स, तो मतलब न्यू टू डेटा साइंस, यू मे नॉट गेट द आंसर्स इन द फर्स्ट ट्राई. तो उसके लिए भी एक सोल्यूशन है. काफी लोगों ने सॉल्व किया होगा वो सेम क्वेश्चन जो आपने फर्स्ट टाइम देखा. सो यू कैन हैव अ लुक एट देयर सोल्यूशन. तो इवन बिफोर स्टार्टिंग यू कैन हैव अ लुक एट देयर पाइथन नोटबुक्स. वो देख के आप लोग समझ सकते हो कि उन्होंने कौन सा मॉडल यूज किया है. एंड वो सोल्यूशन समझने के बाद यू कैन ट्राई इट ऑन योर ओन. सो दैट इज बेसिकली हाउ यू लर्न टू इम्प्लीमेंट, दूसरों का सोल्यूशन देख के. सो वन मोर रिसोर्स इज बाय रीडिंग रिसर्च पेपर्स. ऑनलाइन बहुत सारे रिसर्च पेपर्स मिलेंगे. सो इफ यू गेट वन डोंट लीव द चांस टू रीड देम. बिकॉज रिसर्च पेपर में होता क्या, पीपल रिसर्च अबाउट स्टफ एंड देन दे राइट इट डाउन. तो कोई नया एडवांसमेंट हुआ डेटा साइंस के फील्ड में, so you can get to learn about it by research papers. So there are some good sites for research papers like IEEE and ResearchGate. And coming to blogs are also a great way. Thoda underrated hai but I know, but it's a great way of learning. Kyunki blogs mein bhi log apne findings likhte hain jo unhone kiya hai wo sab likhte hain. So blogs se bhi seekhne ko milta hai. Some popular websites for blogs are Medium, Analytics with ya, towards data science. So now I'd like to hand over the mic to Kanish, who is going to take you through cybersecurity. So very good evening everyone. Cybersecurity mein term bahut suna hoga. Kafi kuch chal raha hai aajkal market mein, news mein kafi suna hoga. गूगल को फाइन लग गया, कंग्रेचुलेशन. फाइन जो लगा सीसीआई कमीशन से, दैट इज कॉम्पिटिटिव कमीशन ऑफ इंडिया. उसमें बेसिकली पॉइंट वही था कि आपका डेटा जो है वो सिक्योर नहीं है. जो डेटा गूगल कलेक्ट करता है वो अपने आपको ऐसे मार्केट में प्रेजेंट कर चुका है कि उसका कोई कॉम्पिटिटर बचा नहीं है. लाइक कोई और देखता है आज, कोई बिंग यूज करता है, सर्च करता है, कोई याहू यूज करता है, नहीं सब गूगल यूज करते हैं. सो अभी आते डेटा सिक्योरिटी. अभी इससे पहले इतने डोमेन्स हमने देखे, AIML, डेटा साइंस, फुल स्टैक, सीपी से हमने देखा कि कैसे एफिशिएंट कोडिंग करके एफिशिएंटली एल्गोरिथम्स यूज किया जाता है. फुल स्टैक में हमने देखा कि कैसे वेबसाइट्स बनती हैं, वेब 2 में जो चल रहा है, वेब 2 जो मोस्ट डोमिनेंट है वो कैसे चल रहा है, उसमें कैसे डेवलपमेंट करते हैं. डेटा साइंस एंड AIML में देखा कि कैसे डेटा के साथ हम प्ले आउट करते हैं. टू पुट इट इन अ बेटर वे, सीपी में हम डेटा कैसे कलेक्ट करना है वो देखते हैं, डेटा कलेक्ट करते हैं, AIML में हम लोग उसको यूज करते हैं एंड साइबर सिक्योरिटी पूरे चीज को कंट्रोल करता है कि कैसे डेटा को सिक्योर कर रहे हैं. अगर मैं भी बोलूं कि मैं सपोज किसी का भी एग्जांपल ले लूं, सर क्या गुड नेम, ब्रांच,
तो अगर मैं ब्रांच को बोलूं कि उसका नाम है बस एंड सडनली उसके नाम के हिसाब से उसके ऊपर नेट पे जाकर सर्च करूं कि वो कौन है, कौन से डिवीजन को बिलोंग करता है, उसका रोल नंबर क्या है, एससीडी लाइक सो मैं सर्च करूं अलग अलग जगह उसके फ्रेंड्स के साथ करना चाहूँगा तो प्रायतर उसके बारे में इन्फॉर्मेशन निकालने का एंड प्राइवेट इन्फॉर्मेशन जो उसकी होगी उसको मैं एक्सप्लॉइट करने का ट्राई करूँ। तो मैं उसकी सेंसिटिव पर्सनल इन्फॉर्मेशन को मैं यूज कर रहा हूँ जो कि उसका एक सेंसिटिव डेटा है, आई एम ट्राइंग टू एक्सेस दैट। अभी वो चीज जो मार्केट में ऑलरेडी है जो उन्होंने पब्लिसाइज की हुई है इंस्टाग्राम ट्विटर एक्सेट्रा प्लेटफॉर्म पे, उसको तुम सिक्योर कैसे करने वाले हो, दैट इज मोर इम्पोर्टेंट। तो साइबर सिक्योरिटी उस पर ही फोकस करता है। जैसे कि फ्रॉम ऑल द मेंशन्ड डोमेन्स वन थिंग इज वेरी क्लियर दैट डेटा इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। नाउ हाउ टू प्रोटेक्ट दिस डेटा, डेटा है, डेटा इंपॉर्टेंट है, सिक्योर करना है, बट हाउ टू डू दैट। अभी यहाँ पे साइबर सिक्योरिटी में देखा है पुलिस का फोटो आया, मोस्टली पुलिस एजेंसी जो रहती है लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी वो मतलब तुम्हारा कुछ सम अमाउंट ऑफ डेटा कलेक्ट करती है, सब नहीं बोलूंगा कुछ ज्यादा ही बोलना होता है, जैसे आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, सब कुछ लेंगे। अभी आधार कार्ड लोगों का डाउट आने लग गए थे अगर आधार कार्ड हैक होगा तो क्या हमारा बैंक अकाउंट सिक्योर है या नहीं, पैन कार्ड कोई ले सकता है, कुछ भी कर सकता है। आधार कार्ड एक सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है जो लोग वेरिफिकेशन के लिए भी यूज करते हैं, लाइक अगर तुमने अभी एडमिशन प्रोसेस सबमिट किया होगा आधार कॉपी लगी होगी हर एक को, आधार कार्ड पर साइन कॉपी देनी पड़ती है हम लोगों को, कोई भी ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन देख लो। अभी ये सब डेटा का हम लोग सिक्योरिटी देखेंगे कैसे, तो एनक्रिप्शन मेथड्स होते हैं, एक्सेप्ट्रा मेथड्स होते हैं जिससे हम लोग डेटा को सिक्योर करते हैं। AIML डेटा साइंस के अंदर हम लोग जब डेटा प्रोसेस करते हैं प्री प्रोसेसिंग का पार्ट आता है, फिर हम लोग डेटा वेयरहाउस से डेटा लेक से हम लोग ट्रांसफर करते हैं। टेंशन में कोई बड़े वेग तक जाएंगे तुम लोग इसमें लेक से कहाँ से डेटा ले रहे हो, बट ओवर द पीरियड ऑफ टाइम तुम लोग को समझ में आ रहा है कि जॉब्स क्या है एंड हम लोग जो डेटा लेते हैं तो हम लोग अनसिक्योर चैनल पर नहीं ले सकते। लाइक सपोज अगर मैं बोलूँ कि ईशान मुझे कुछ सेंड कर रहा है, कोई इन्फॉर्मेशन मुझे सेंड कर रहा है, उसने भी मुझे मेल सेंड किया, उसने मुझे फाइल सेंड की, बट वो बिल्कुल भी सिक्योर वे में नहीं भेजी उसने, उसने पब्लिकली मुझे सेंड कर दिया, पूरी पब्लिक को पता होगा कि उसने मुझे सेंड किया है, कोई भी उसका कंटेंट देख सकता है। ऐसे इन अनसिक्योर चीजों को हम लोग को नहीं कर रहे हैं, तो अवॉइड दैट एंड उसके ऊपर हम लोग इंक्रिप्शन मेथड चलाते हैं उसको सिक्योर करने का ट्राई करते हैं। नाउ नेक्स्ट, हाउ टू स्टार्ट विद साइबर सिक्योरिटी। अभी एज अ फ्रेशर मेरे मन में भी काफी डाउट्स थे कि साइबर सिक्योरिटी होता क्या, इंटरेस्टिंग लगता है लाइक ट्रस्ट नहीं तुम लोग को इंटरेस्टिंग नहीं लगता कभी भी कोई हैकिंग का, तो कभी कोई भी मूवी देख रहे हो, टीवी शो देख रहे हो, मिस्टर रोबोट देखे किसी ने क्या मिस्टर रोबोट, अभी मिस्टर रोबोट के अंदर जैसे दिखाया था कि कैसे हैकिंग वगैरह सब फॉलो करते हैं, कैसे वो हैक करता है लोगों को, कॉफी शॉप में जाता है, बना देता है क्या आपने उठा आपका पब्लिक वाई फाई है, पब्लिक आई डी का यूजली तो पब्लिक को दे रहे हो बट उसके साथ ड्रग डील्स कर रहे हो क्या कर रहे हो उसे बता देता है। वी वॉन्ट्स टू क्लियर द सोसाइटी, तुम लोग को साइबर सिक्योरिटी में एक और टर्म सुनो कि एथिकल हैकर एंड डार्क वेब। डार्क वेब सुने सर ने, अभी डार्क वेब के अंदर काफी इंटरेस्टिंग चीज लगती है कि डार्क वेब के अंदर सबको लगता है कि बहुत डेंजरस जगह है, उधर इलीगल चीज होती है, ऑर्गन ट्रैफिकिंग होती है, कुछ लोगों को लगता है कि कुछ ज्यादा ही कुछ रहेगा अगर एक्सेस किया तो, बट वो वैसा नहीं है, वो बेसिकली एक प्राइवेट नेटवर्क है, एक टूल है, उसको तुम लोग जैसे यूज करोगे उतना बुरा होते जाएगा। अभी इंटरनेट देखोगे तो इंटरनेट एक तरीके से बुरा भी है, लाइक सब कुछ अच्छा नहीं है इंटरनेट, तो सेम चीज डार्क वेब के साथ ही डार्क नेट एक इंटरनेट का पार्ट ही है एंड वो एक प्राइवेट नेटवर्क है जिसके ऊपर सब कुछ ये चलती है एंड वो डेंजरस लोग इसलिए कंसिडर करते हैं कि जिसके ट्रैक्स वो छूटते हैं उसको एकदम कम्प्लीटली अलग रखा जाता है, वहाँ जो डेटा ट्रांजेक्शन होते हैं, डेटा ट्रांसफर होता है फ्रॉम 1% to 100% कम्प्लीटली एनोनिमस होते हैं, उधर तुम लोगों को समझ में नहीं आता कि कौन क्या है, हू इज हू, तुम लोगों को रिलेट करना मुश्किल हो जाता है, आइडेंटिफिकेशन देना मुश्किल हो जाता है। नाउ अभी स्टार्ट करने से पहले तुम्हें लगे कि ये सब चीजें हैं मैं बोल तो रहा हूँ बट करना क्या है, इसका रिलेशन क्या है यहाँ पे। अभी साइबर सिक्योरिटी तुम लोग स्टार्ट करोगे, डार्क वेब मैंने बोला, ये सब चीजें बोला, नेटवर्किंग सुन की हो गई, राउटिंग वगैरह हो गई, अभी आपको स्टार्ट स्मॉल, बहुत फास्ट डोमेन है, इट्स वेरी बिग, तुम लोग लगे कि बहुत ज्यादा चीजें पढ़नी पड़ेंगी बट धीरे धीरे करके ही होगा। आई एम नॉट सेइंग कि तुम लोग का साइबर सिक्योरिटी स्टार्ट करके 3-7 साल में तुम लोग एकदम मास्टरमाइंड बन जाओगे साइबर सिक्योरिटी, नहीं होगा, 7 जन्म ले लोगे ना तो भी साइबर सिक्योरिटी खत्म नहीं होने वाला, इतना बड़ा टॉपिक है। अभी डरा नहीं रहा बता रहा हूँ एक्चुअल फैक्ट्स कि तुम लोग को स्टार्ट कैसे करना है, छोटा छोटा लाइक नेटवर्किंग से स्टार्ट करो, जो भी तुम लोग टॉपिक्स हैं वो क्यूरियोसिटी क्रिएट करता है ना उससे तुम लोग स्टार्ट कर दे, स्टार्ट स्मॉल, बी क्यूरियस एंड प्रैक्टिस। ऐसा नहीं कि एक महीने तुमने प्रैक्टिस किया, एक महीने तुमने किया ट्रैक नहीं या जो रिसोर्स मैं बताऊंगा तुमने प्रैक्टिस किया एंड यू लाइक कि चलो अब हो गया अभी बुक बंद, नहीं, डेली अपडेट्स आते हैं, डेली न्यू चेंजेस आते हैं, कोई भी दुनिया में स्टैग्नेंट नहीं रहती है।
जैसे जैसे कोई भी लाइक फुल स्टैक में कुछ नया लैंग्वेज आ गई, कोई अभी तुम्हारे शायद लैंग्वेज अभी तक चालू नहीं होगा, तुमने भाईलैंग सुना तो ऐसे लैंग्वेजेस डेवलप होती रहती है उसमें, तो अगर कुछ पहले तो कि कहीं मोर यूज में आ गया, मार्केट में वो यूज होने लग गया, ऐसी कोई सडन न्यू लैंग्वेजेस वगैरह, तो उसके अंदर भी सिक्योरिटी लूपहोल्स आते हैं, वो सिक्योरिटी लूपहोल्स को कवर करना पड़ता है। अभी तुमने यहाँ पे देख लो क्लाउड कंप्यूटिंग ब्लॉकचेन, ये टॉपिक्स भी बहुत हॉट है इस वक्त, कि उस पर कोई ना कोई अपडेट्स आते रहते हैं, ब्लॉकचेन में ये बन रहा है, ब्लॉकचेन में वो बन रहा है, वेब 3 एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अभी वो सब चीजों के लिए ना तुमको प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है, ऐसा नहीं कि तुम लोग एक बार होकर बैठ गए। सो स्टार्ट स्मॉल, बी क्यूरियस एंड प्रैक्टिस। अभी रिसोर्सेज कैसे करना, स्टार्ट कैसे करना, यहाँ पे दो मैचेंड है, एक CTF चैलेंजेस के लोग और हैक द बॉक्स करके प्लेटफॉर्म है, एक और प्लेटफॉर्म है ट्राय हैकिंग करके। एज अ बिगनर तुम लोगों ने कहा कि तुम लोग वो प्रेफर कर सकते हो, कम्प्लीटली अकेडमिक्स की तरह तुम लोगों को सिखाता है, कम्प्लीट रूम्स हैं उसमें तुम लोग जाके लॉग इन करके तुम लोग ट्राई कर सकते हो, तुम लोग का पूरा वर्चुअल एनवायरमेंट देता है, वर्चुअल एनवायरमेंट भी बताता हूँ क्लाउड कंप्यूटिंग में क्या होता है, एंड ये सब तो तुम लोग प्रैक्टिस कर सकते हो। हैक द बॉक्स एंड ट्राय हैकिंग दोनों अच्छे हैं, दोनों में अकेडमिक्स अकेडमी करके है, तो तुम लोग को सिखाता है फ्रॉम स्क्रैच की कैसे स्टार्ट करना है, कैसे किधर जाना है, काम कैसे मूव ऑन करना है तुम लोग के पाथ में। उसमें क्यूरेटेड पाथ लिस्ट भी आती है फ्रॉम रेड टीम, ब्लू टीम, पर्पल टीम एक्सेट्रा, फॉरेंसिक्स, बहुत डीप है, बहुत ज्यादा डीप है। तो मैं एक साइबर सिक्योरिटी में ट्री की तरह इमेजिन करो, रूट टू लीव, हर एक चीज का एक अलग ब्रांच है, काफी डेप्थ में जा सकते हो साइबर सिक्योरिटी। एंड गाइस टेंशन मत लो, सब PPT वगैरह सब शेयर होगा, इवन सेशन भी रिकॉर्डिंग है, वो भी तुम लोग को शेयर की जाएगी, तो टेंशन मत लो, जो फोटो वगैरह खींच रहे हैं टेंशन मत लो, आराम से सब कुछ मिल जाएगा। नाउ मूविंग ऑन, क्लाउड कंप्यूटिंग। अभी 2 मिनट पहले मैंने बताया कि क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होती है, लाइक इंट्रोडक्शन दिया। अभी क्लाउड कंप्यूटिंग के अंदर एकदम बेसिक वर्ड में बोलूँ, क्लाउड के अंदर डेटा डालना, क्लाउड मतलब कि लोगों को लगता है हवा में कोई चीज नहीं है, वो तुम लोग का एक सुपर कंप्यूटर है जो चल रहा है किधर अलग अलग लोकेशन पे, एंड वो 24/7 रन होते रहता है, एंड उसके अंदर तुम डेटा डाल रहे थे, उसके अंदर स्टोर कर रहे थे, उसको लोग क्लाउड का नाम भी देते हैं, ऐसा कोई हवा में कोई सैटेलाइट नहीं है जो करेक्ट कर लूंगा। सो क्लाउड कंप्यूटिंग के अंदर अभी उस चीज के अंदर एफिशिएंटली डेटा कैसे डालना है, उस चीज के अंदर डेटा डाल के उसको रिट्रीव कैसे करना है, उसमें होस्ट कैसे करनी, वेबसाइट जो क्लाउड में होस्टेड है जैसा होस्टिंगर हो गया, तो मैंने एडवर्टाइजमेंट देखे ही होंगे hostinger.com के, Heroku के वगैरह एक्सेट्रा एक्सेट्रा। सो उसके लिए नाउ कमिंग टू ब्लॉकचेन, द मोस्ट इंटरेस्टिंग टॉपिक जो अभी चल रहा है मार्केट में, बहुत ज्यादा चल रहा है ब्लॉकचेन इस टाइम। लोगों को लग रहा है कि ब्लॉकचेन आ गया तो भाई सिक्योरिटी भाई बहुत ज्यादा मिल गई, वेब 3 इज मोर एफिशिएंट देन वेब 2 एंड सब अभी गेम चेंज हो जाएगा, बट वो रेवोल्यूशन लाने के लिए भी ना काफी टाइम है, रेवोल्यूशन होने के लिए बहुत टाइम है, धीरे धीरे डेवलपमेंट होगा। अभी वेब 3 एकदम छोटा है, वेब 2 काफी मार्केट में डोमिनेंट है, धीरे धीरे चेंजेस आ रहे हैं, बट ये नहीं कि वो नहीं होगा कभी, इट विल हैपन। अभी ब्लॉकचेन का कंसेप्ट क्या है, सिंपली मैं बोलूं कि हम पे 4 जन बैठे हुए हैं, अभी मैं सपोज मैं बोलता हूँ कि मैंने अभिषेक को कुछ चीजें ट्रांसफर की है, लाइक मैंने उसको कोई पैसे दिए, लाइक $5 कनिष्ठ ने ईशान अभिषेक को भेजे, अभी इनके सबके इसमें रिकॉर्डिंग आ जाएगा कि कनिष्ठ के अकाउंट से, कनिष्ठ की हैश आईडी से अभिषेक की हैश आईडी में कुछ मनी अमाउंट ट्रांसफर हुआ है, एंड वो हर जगह पे रिकॉर्डेड होगा एक चेन में, एक ब्लॉक जो रहेगा, एक ब्लॉक जो रहने को एक इंडिविजुअल ब्लॉक समझ लो, एंड ये पूरी चेन में रहेगा कि मैंने किसी को कुछ ट्रांसफर किया है वहां, एंड दिस विल रिजल्ट इन कि अगर किसी डिस्क्रिपेंसी आती है कि किसी ने मुझे अकाउंट पर हैक कर लिया, मेरे जैसे एड्रेस चेंज कर दिया कि नहीं ईशान ने अभिषेक को भेजा था कनिष्ठ ने नहीं, तो ये देखा भी एक्ट एज अ प्रूफ कि नहीं गलत हो रहा है यहाँ पे, कुछ तो हेरा फेरी हुई है, समथिंग इज रॉन्ग इन दिस एरिया, कि यहाँ पे तो कनिष्ठ नहीं भेजा, हम लोग सुपारी कनिष्ठ नहीं भेजा। अभी ऐसा ब्लॉक चेन मुझे इमेजिन करो कि हंड्रेड एंड थाउजेंड ऑफ कंप्यूटर्स हैं लगे हुए हैं ये पूरे नेटवर्क को बनाने में, एंड सपोज करो उसमें कुछ एरर आया तो तुमको लगता है कि हैकर कोई भी इतना स्मार्ट होगा कि हर एक कंप्यूटर में चेंज कर, हो सकता है नहीं हो सकता, तो यहाँ पे ब्लॉक चेन का वो आ जाता है पार्ट। अभी वेब 3 के साथ ही कैसे कनेक्ट करता है, वेब 3 तुम लोग का अगेन इसके बेसिस पर था कंप्लीटली डिसेंट्रलाइज्ड है कि कोई भी कंपनी बैठ के इसको मेंटेन नहीं कर रही है, कोई भी एक एंटिटी के पास सारा इंफॉर्मेशन नहीं है, पब्लिक के पास है, पब्लिक के लिए है, फॉर द पीपल बाय द पीपल, ऐसा है, समझ इजी कांसेप्ट है। अभी तुम लोग को लगेगा कि ब्लॉकचेन क्लाउड कंप्यूटिंग में एंड में क्यों रखा है, ये सब पहले क्यों हुआ, बिकॉज इससे पहुंचने के लिए, इस तक पहुंचने के लिए तुमको ये सब पता होना चाहिए, ये नहीं बोल रहा कि हर एक डोमेन के बारे में सब कुछ जानना पड़ता है, बट यू शुड नो एटलीस्ट ओवरव्यू कि हर एक डोमेन में क्या होता है। बीइंग अ फ्रेशर तुम लोग को लगेगा माइंड में बहुत सारे थॉट्स आएंगे कैसे स्टार्ट करेंगे कैसे करेंगे, बट ट्रस्ट मी इसमें जितने भी टॉपिक्स कवर हुए
CP, full stack data science, AIML, cyber security, and blockchain and cloud computing. This सब कॉलेज में है सिलेबस में है बट आई वोंट से कि तुम लोग उसको कम्प्लीटली उसको ही करके फॉलो करो यू शुड टेक अप दिस ऑन योर ओन कि जाके बाहर सोचे जो सबने शेयर किए हैं मेरी पूरी टीम ने वहाँ पर तुम लोग जाके देख सकते हो कि क्या अलग अलग क्या फैक्टर्स हो सकते हैं अभी तुम लोग इंजीनियरिंग के फर्स्ट ईयर में हो अभी पाथ्स एंडलेस है तुम लोग कुछ भी कर सकते हो इंजीनियरिंग में आके तुम लोग सीरियसली कोई भी फील्ड ले सकते हो वो जो तुम लोग को पता ही होगा इंजीनियर का क्या हर कोई कुछ भी बन सकता है इवन स्टैंड अप कॉमेडियंस सो इस पॉइंट पे मैं एंड करता हूं फॉर फर्दर अपॉर्चुनिटीज एंड इसके लिए वी डू हैव सम टाइम राइट या ओके I'm cute, so I'm going to understand that. Yeah. Okay, I don't have a PPT or anything for now, but I'll just briefly talk about internships as any opportunity. Now, because you have seen this, you have to implement all of this, right? So, now let's talk about now web dev or app dev if you want to implement, right? So, there are multiple hackathons that take place. Hackathons are not hacking, cybersec are hacking. It's usually they give you a problem statement, e-commerce, rahega, education system, rahega, some basic problem statement will be given and you have to develop a solution which is usually innovative or unique or something and usually they expect you to make a website or an app or you can make both to display your idea or your ingenuity, right? So CSI itself holds a hackathon in our college, CodeCell, coding community, wo bhi hackathon, they hold a hackathon. Then when you go to national level hackathons, there are basically Smart India Hackathon which comes to our college. So we have a lot of winners from Smart India Hackathon in our college. The prize is like almost 1 lakh and above, which you get for winning. And then the second is 75,000, etc. So look for these competitions, go to their websites, understand how the competition works, what are they expecting, and accordingly develop your skills to master any one good competition, right? So international level pay, you have Imagine Cup held by Microsoft. It is a worldwide competition where you all can participate. Even that is like a problem statement will be given, usually sustainability related. And you have to make a project or you have to make something which can impress the judges based on this. And at Google Developer Solution Challenge is another international challenge. We have a winner from KJS Omaya for this GDSE. Uska $1,000 ka kuch cash prize hai. So it has some insane amount of cash prizes if you are winning. And it's not like out of reach. If people from our college can do it, I'm sure anyone can crack it. Okay? So then, that is there. Then you can have fellowships and scholarships that are available. There is, for girls, there is a Google Generational Scholarship which is there for Asia Pacific members. You can apply for that, get $1,000 to $1,500 ka scholarship. Then there's Google Summer of Code. Okay? So Google Summer of Code, you must have heard, may have heard, but at least explore, go to the website, see what it is. It's basically open source. So now you have big organizations such as VLC, MediaPlayer, Django, all these are open source organizations. Open source is basically you have your the code base or everything that the organization is about is online. That is, it is there on GitHub. You as a member can contribute to their code, right? So that is a very important thing and it is developing in the near future. Open source is going to become really big. That is, everybody is able to contribute and make that program better, efficient, optimized, or even more secure. Okay, so go check out these open source links, go to their code base. I mean, it will be a very vast code base, so you won't understand it now. But documentation, padho. Documentation is the first step to reading any code base. So, pehle wo karo. Theek hai? Then, when it comes to off campus internships, so then you must have seen, you'll see big stipend amount, 50k, 1 lakh, you'll see those stipend amounts. In probably all your Google feed का आता ही रहता है कि ये स्टार्ट ये जॉब है ये इंटर्नशिप है. So you can apply using the career portal and you can apply for these internships. It's a little difficult, it's a little competitive to apply on career portal, but if you try, most times there is not one person sitting behind this thing looking at your resume. It's an AI based system which looks at your resume. So make sure that your resume is up to date with all your skills and all your achievements. Okay. Then there is Microsoft Engage is also a program which directly hires interns from that program. So go check out that website. Then JPMC comes to our college, JP Morgan Chase comes to our college for recruitment and internship. We have few people from CSI itself who have got recruited into JPMC. That is around 75,000 per month ka stipend rehta hai JPMC. So to get in, there is a hackathon called Code for Good. So basically it's hackathon related distance.
So DSA is one section of getting jobs, but hackathons also can be a section from which recruiters find you and you can get good internships. Then talking about our campus itself, we have Morgan Stanley coming, we have Barclays, Cisco, all those people keep coming. So make sure you sit for those placements and prepare for those, right? Apart from that, there is a campus ambassador program which you should really do. It's really beginner friendly. So Coursera will tell you more about the campus ambassador thing. But basically, you are Microsoft Learn Student Ambassador. Basically, you will be a representative of Microsoft in our college. So we have two MLSA members in our college, Shubham and one more, I don't remember. But yeah, so they will hold Microsoft related workshops for you. They will give you goodies, they will give you swags, freebies, all that. So basically, you see everyone with t-shirts or stickers or something, it's basically that, right? So try to participate more and more so you can collect more and more goodies, basically. So you have fancy names like Matic, we have those here with this thing, then you'll have JPNC stickers, you'll have Portfolio. So basically, just keep participating, it's exposure, networking, and that is what you should focus on, okay? Yeah, that's about internships and that's about experience. So what I would say is, personally, I would suggest you all to explore all of these topics. FY is basically your time to explore every domain. Now you will not become a master at one domain, so try to at least get a brief overview about every domain, understand what it is. And second year onwards, choose your niche, okay? So when I say choose your niche, it means choose a domain which you want to master. Now you won't be able to master everything, what everyone can master everything. So therefore, whoever is a master of this thing, you can come to us for doubts and we will obviously help you in that. So choose one topic in particular after your second year which you really want to master in. What you want your career to be if you are looking at tech. In your first year, you can look at business marketing and all that also if you are interested in. Basically, FY, choose it. Use your FY productively to look at everything. Okay? Yeah, that's my answer. Thank you. And we have a Q&A session after this. So whoever has doubts, you can stay back. Whoever else wants to leave, you can. You're lucky. And if I'm going to miss the answer, you're going to